ये है लैब्राडोर, कुत्तों की दुनिया का सबसे बड़ा भूखा और सबसे ज्यादा मासूम चेहरा बनाने वाला जीव। इन्हें खाना इतना पसंद है कि अगर तुम्हारा फ्रिज खुला रह गया, समझो गेम ओवर। और शरारत, इन्हें शरारतें करने का ठेका मिला हुआ है, फिर भी चेहरे पर मासूमियत ऐसी कि मालिक बोले, छोड़ो यार, ये तो बच्चा है। गार्ड डॉग, भूल जाओ, चोर भी घर में आएगा तो ये कहेंगे, भाई आजा तुझे अलमारी की चाबी दूं। तो अगर तुम्हें एक प्यारा, आलसी, खाने का भूखा और दोस्त बनाने में एक्सपर्ट साथी चाहिए, तो लैब्राडोर से बढ़िया